जब मैं छोटी थी ना, जब भी मैं नानी के घर जाती थी ना, तो मेरी मम्मी मेरे लिए ना आइसक्रीम ज़रूर बनाती थी, क्योंकि मेरी नानी ना भैंस रखती है एंड वहाँ पर काफ़ी दूध होता है, तो दूध की कोई कमी नहीं होती, तो जितना मर्जी दूध पियो, जितना मर्जी मक्खन खाओ, आइसक्रीम खाओ। तो पता है मम्मी ने ना एक बार ऐसी गर्मी बहुत थी, रात में मेरे लिए ना पूरी आइसक्रीम कटोरा भर के जमा के रख दी। एंड फिर पता है सुबह उठ के मैं देखती हूँ आइसक्रीम थी नहीं फ्रिज में। मैं रोने लग गई कि मम्मी आइसक्रीम तो है ही नहीं, आइसक्रीम तो है ही नहीं। फिर ना मेरे मामा आए और कहते आइसक्रीम इसके लिए थी क्या, मेरे को तो पता ही नहीं था, मैंने खा ली वो। तो बताओ, ऐसे थोड़ी ना करना चाहिए। कि आपके साथ भी कभी ऐसा